विस्लिंग नॉइज या सीटी की आवाज टर्बो की एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, टर्बो चार्जर इंजन में सबसे तेज घूमने वाला बेरिंग है। अगर ऑयल की सप्लाई प्रॉपर ना हो, अगर वापसी की लाइन चोक हो, जाम हो, या फिर इंजन में आए हुए इशू की वजह से कूलेंट या डीजल इंजन ऑयल में मिक्स हो जाए, तो उसकी लुब्रिकेट करने की क्षमता काफी डाइल्यूट हो जाती है, बहुत ही कम हो जाती है। इस वजह से जनरल बेरिंग या बुश कट जाता है और शाफ्ट का बैलेंस आउट होकर कंप्रेसर व्हील और टरबाइन व्हील हाउसिंग से टकराने लगता है। ऐसे केसेस में बहुत ही तेज सीटी की आवाज सुनाई देती है दोस्तों, और अगर गाड़ी को और रेस दी जाए तो ये आवाज इतनी तेज हो जाती है कि एक पॉइंट के बाद असहनीय हो जाती है। ऐसे टर्बो का बेस्ट और करेक्ट इलाज कैसे किया जाए, ये बताएंगे हम आपको नेक्स्ट एपिसोड में।